ये है द कैट ड्रोन, जो बना है असली बिल्ली से और इसे बनाया है इस बंदे ने अपनी ही बिल्ली से। क्या ये क्या बक रहे हो माता? दरअसल इनका नाम बार्ट जेनसन है और 2012 में उनकी बिल्ली ऑरविल की कार से टक्कर लगने पर मौत हो गई थी, पर वो उसे दफना नहीं सके और उसकी बजाय ऑरविल राइट से इंस्पायर होकर उसे उड़ाने की सोची, जिसे पहले तो काटा और प्रिजर्व किया, फिर क्वाड कॉप्टर में बदल दिया और नाम दिया ऑरविल कॉप्टर। लेकिन ये बंदा यहीं पर नहीं रुका, इसके बाद उसने रैट कॉप्टर, ऑस्ट्रिच कॉप्टर और एक शार्क जेट बनाकर उड़ाया। अबे मरने के बाद तो जीने दे।